नमस्कार दोस्तों, आपका रेसिपी देखो में स्वागत है। तो देख सकते हैं अभी ठंडे का मौसम आ गया है और सबको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम होती है। तो सर्दी खांसी से बचने के लिए हमारे गांव में गंधाल पत्ता का पानी पिया जाता है या फिर उसकी रेसिपी बनाई जाती है। तो आज मैं आप लोगों के साथ वही रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इससे सर्दी खांसी होने पे भी खाने से सर्दी जुकाम में आराम मिलता है, साथ ही साथ शरीर का दर्द भी दूर होता है, जिसे हिंदी में गंध प्रसारणी भी कहते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी बनाने के लिए हम सबसे पहले इसे तोड़ लेते हैं। देख सकते हैं हमने यहाँ अनारस का पौधा लगाया है, यहाँ भी एक लगाया है। यहाँ देखिए कितने बत्तख के बच्चे तैर रहे हैं हमारे तालाब में। तो देखिए यहाँ गंधाल पत्ता का लत आप देख सकते हैं। तो इसके नाजुक नाजुक पत्तों को हम तोड़ लेंगे। तो इसका मैंने बोड़ा की भी रेसिपी बनाई हुई है, आप चाहे तो आई बटन में क्लिक करके उसे भी देख सकते हैं। तो चलिए पहले हम यहाँ इसके ताज़ा ताज़ा पत्तों को तोड़ लेते हैं। तो ये पूरा झोंप में फैला हुआ होता है, ये चारों तरफ फैला हुआ है और ये लताओं में होता है और बरसात के दिनों में ये ज़्यादा फैल जाता है। तो देखिए इसके पत्ते कितनी सुंदर सुंदर हैं। ये पानी वाली जगहों में जल्दी फैलता है। तो देखिए ये बिल्कुल फ्रेश है। आप इसके पत्तों को देख लें और इसे अच्छी तरह से पहचान लें। इसके पत्तों से एक महक आती है और यही इसकी असली पहचान होती है। तो देखिए मैंने यहाँ इतने पत्ते जमा कर लिए हैं। तो चलिए आज हम गंधाल पत्ता का झोल बनाएंगे। तो देखिए पहले हम यहाँ पत्तों को चुन लेंगे। तो देख सकते हैं ये पत्ते कितने फ्रेश हैं। तो इस पत्ते में बहुत आयरन होता है, साथ ही ये पैर हाथ के दर्द को भी दूर करती है। तो हम लोग इसे ठंडे के दिनों में ज़्यादातर खाते हैं। देखिए ये पत्ते तो फ्रेश ही है। तो इसी तरह से सभी पत्तों को पहले हम यहाँ चुन लेंगे। तो हिंदी में इसे गंध प्रसारणी भी कहा जाता है, क्योंकि इससे एक विशेष प्रकार का महक आता है। लेकिन इसे खाने से जो पेट की अतड़ियाँ है वो पूरी तरह से साफ हो जाती है। तो देखिए यहाँ हमने गंधाल पत्ता को चुन लिया है। तो अब हम इसको एकदम छोटे छोटे पीस में काटेंगे। तो देखिए यहाँ हमने गंधाल पत्ता को काट लिया है। तो अब हम इसको आलू के साथ बनाएंगे। तो हम यहाँ 2 आलू को भी काट लेंगे। तो आलू को यहाँ पतला पतला काटें, क्योंकि साग जो है आसानी से गल जाता है। तो आलू को मोटा काटने से आलू बॉयल नहीं होगा। तो देखिए इसे हम इस तरह से पतला पतला काटेंगे। तो इसमें आप ज़्यादा आलू ना डालें। तो देखिए हमने यहाँ आलू और साग को काट लिया। तो अब हम यहाँ एक प्याज काट लेंगे। साथ ही यहाँ हम थोड़ा सा अदरक लेंगे, इसे हम छोटे छोटे पीस में काट देंगे। यहाँ हम 4 मिर्ची लेंगे, उसे हम चीरा लगा लेंगे। साथ ही हम यहाँ थोड़ा सा लहसुन लिए हैं, इसे हम थोड़ा छोटा छोटा पीस में काट लेंगे। इसके अलावा हमने यहाँ पे आधा चम्मच जीरा लिया है। इसका हम यहाँ पेस्ट नहीं बनाएंगे, यहाँ हम मसालों को इसी तरह से फ्राई करेंगे। तो अब हम यहाँ साग को धो लेंगे और थोड़ी देर भिगो देंगे यहाँ। तो देखिए हमने यहाँ मिट्टी का बर्तन ले लिया है और इसे थोड़ी देर गर्म करेंगे। तो यहाँ साग को अच्छी तरह से आप मसल लें, जिससे उसका धूलकण सब चला जाए। फिर उसे उठा के एक थाली में रखेंगे। इसे पानी को अच्छी तरह से निचोड़ लें, फिर साग को उठा के प्लेट में रखें।
तो देखिए यहाँ मिट्टी का बर्तन जो है गर्म हो चुका है। तो अब इसमें हम 2 चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ 2 चम्मच के इतना ही सरसों का तेल डाला है। तो अब जो है तेल गर्म हो चुका है। मिट्टी के बर्तन में देखिए तेल तुरंत गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें जीरा को डाल देंगे। तो जब जीरा ब्राउन हो जाए तब उसमें प्याज डाल देना है। फिर इसमें मिर्ची को भी डाल दें। फिर जो हमने लहसुन को हमने काट के रखा है उसे भी डाल देंगे। फिर अदरक को भी हम इसमें डाल देंगे। अब सभी को अच्छी तरह से यहाँ भून लेना है। तो देखिए यहाँ प्याज जो है वो ब्राउन होने लगा है। तो इसे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। तो अब हम इसमें साग को डाल देंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे नमक और हल्दी लिया है। तो अब हम यहाँ स्वाद अनुसार नमक मिला देंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा हल्दी भी मिला। तो अब हम इसे यहाँ अच्छी तरह से भून लेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ साग का रंग जो काला हो गया है और इसका रंग चेंज हो गया। इसे यहाँ 2 से 3 मिनट ही भूनना है। फिर इसमें आधा गिलास की इतना पानी डाल देना है। तो पानी डाल के इसे उबलने दें जब तक आलू बॉईल ना हो जाए। चाहे तो आप इसे थोड़ी देर ढक सकते हैं। यहाँ 5 मिनट बीत चुके हैं तो आलू लगभग बॉईल हो गया होगा। तो चलिए हम इसका ढक्कन हटा लेते हैं। तो देखिए यहाँ साग और आलू जो है वो डबडबा रहा है। तो आप देख सकते हैं ये रेसिपी तैयार हो गई है। आलू जो है देखिए ये कट जा रहा है और इसे उतार लेते हैं। तो देखिए ये कितना अच्छा दिख रहा है। इसे आप पूरी तरह से ना सुखाएं। इसमें देखिए मैंने पानी को रहने दिया है। तो इस पानी को पीना ही जरूरी होता है। साथ ही साग के साथ इस तरह से परोसे और इसके पानी को पिए। ये बहुत ही फायदेमंद होता है। तो देखिए हमारी हेल्दी सी रेसिपी तैयार हो चुकी है। तो नेक्स्ट एपिसोड में और एक हेल्दी रेसिपी के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें।